हेलो गाइस, आपके मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। और आज हम लोग खोलने वाले BTS मिस्ट्री स्क्विशी। चलो हम लोग खोलते हैं इसको। पहले हम लोग इसको कट कर लेंगे। चलो हम लोग इसको खोलते हैं। चलो हम लोग निकाल लेते सब चीज़ें। ये देखो हम लोग के पास क्या है। अब चलो हम लोग इसको ओपन करते हैं। BTS ये हम लोग के पास है BTS की दो स्क्विशी। अब हम लोग इसको खोलते हैं। इसमें एक लेटर है, वो हम लोग ओपन कर लेते हैं। चलो अब करते हैं हम लोग ओपन। बहुत ज़्यादा ये सिक्योरिटी। ये देखो हम लोग के पास है दो BTS की स्क्विशीज और हम लोग के पास है दो, ये देखिए, like and subscribe for more. Bye bye.